Dear students, nature of educational psychology is relative permanent, not absolute permanent. क्योंकि educational psychology deals with the behavior of the learner, and behavior of the learner is dynamic. It is changing. That is why इसमें 100% गारंटी नहीं होती है, 100% exactness नहीं होती है. Results of educational psychology are valid but not 100% valid. Results of educational psychology are permanent but not 100% permanent. यानी कि एब्सोल्यूट फिगर हमें एजुकेशनल साइकोलॉजी में नहीं है. जब हम पर्सनैलिटी टेस्ट करते हैं तो जो पर्सनैलिटी जो इंडिविजुअल की है वो टाइम टू टाइम, सिचुएशन टू सिचुएशन चेंज हो जाती है. या हम आईक्यू टेस्ट करेंगे. फॉर एग्जांपल, हमने लर्नर का आईक्यू टेस्ट किया, किसी लर्नर का आईक्यू हमें निकला 140. जब इसी लर्नर पे हम कुछ समय के बाद आईक्यू टेस्ट करेंगे तो वहां पर गारंटी नहीं है हमें 139 भी आईक्यू उसका आएगा या 138 भी आईक्यू आएगा. विल आल्सो गेट द 137. इस तरीके से जो साइकोलॉजी के रिजल्ट है ये फ्लक्चुएट होते हैं, लेकिन बिग डिफरेंस भी नहीं पाई जाती है. रिलेटिव मीन्स वन रिजल्ट इज क्लोज टू द नेक्स्ट result. That is why educational psychology is being called the relative permanent science, or it is also known as relative permanent behavioral science rather than the absolute science. Physical sciences or natural sciences are absolute because their nature is absolute. The nature of the natural science like physics, chemistry, zoology, botany, इनका जो नेचर है ये absolute है, not relative, because natural sciences gives us absolute results which are not changeable, जो चेंज नहीं होते हैं, जिनकी एक्यूरेसी 100% रहती है, जिनकी एब्सोल्यूटनेस 100% रहती है, जो हाईली स्टैंडर्डाइज्ड है. डियर स्टूडेंट्स, नेचुरल साइंसेस के रिजल्ट्स चेंज नहीं हो जाते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर हम इस व्हाइट बोर्ड की लेंथ को मेजर करेंगे, लेट इट एज्यूम ये 4 फीट है और इसकी जो ब्रेडथ है ये 6 फीट है. अगर हम 100 टाइम्स भी इसकी मेजरमेंट चेक करेंगे, हमें इसकी लेंथ 4 फीट निकल जाएगी और विड्थ जो है वो 6 फीट निकल जाएगी. दैट इज व्हाई नेचुरल साइंसेस आर कॉल्ड द एब्सोल्यूट साइंसेस, व्हाइल एज ऑन द अदर हैंड the nature of educational psychology is relative because it is called the relative permanent science. This was all about the today's lecture. Thank you and grow strong.